સુરતની અલથાણ વિસ્તારમાં આવેલી નંદુબા સ્કૂલ વિવાદના કારણે ચર્ચામાં છે પ્રાથમિક વિભાગના વિદ્યાર્થીઓની ફી બાકી હોવાથી તેમને ક્લાસની બહાર ઉભા રાખવામાં આવ્યા જેના કારણે વાલીઓમાં આક્રોશ હતો વાલીઓએ આક્ષેપ કર્યો છે કે શાળા દ્વારા કહેવાયું હતું કે જો ફી નહીં ભરાય તો હોલ ટિકિટ આપવામાં નહીં આવે આ મામલે એબીવીપીએ શાળા બહાર વિરોધ પ્રદર્શન કર્યું વિદ્યાર્થીઓના ભવિષ્ય સાથે ચેડા કરવાનો વાલીઓએ આક્ષેપ કર્યો છે मामला ये है कि दीवा ये दो हफ्ते आते हैं भरने के उसमें फर्स्ट जब पड़े जब बच्चा रखते हैं हम लोग तभी भरना पड़ता है और एक दिवाली के बाद रह, रहता है हफ्ता भरने का अभी उन लोगों ने क्या किया है कि जब एग्जाम उसके पहले वो दिवाली का जो पैसा होता है दिवाली के बाद का वो पहले मांग लेते के बोलते हैं कि उसके बाद हम लोग नहीं देंगे उन लोगों को बैठने के लिए तो उसके लिए हमको हॉल टिकट लेना पड़ता है और वो भी फीस भरने के बाद हमको मिलती है अगर नहीं भरेंगे तो बच्चा बाहर खड़ा रहेगा मैं नंदुआ स्कूल में एडमिशन करवाया हूँ बच्चे का और बच्चा जो है टाइम से भरते हैं सब कुछ करते हैं लेकिन रुपए का जो बुक्स बुक्स हैं लेकिन बुक्स में पढ़ाई कुछ नहीं होता नहीं पेरेंट्स को बुलाया जाता है नहीं पेरेंट्स के साथ में मीटिंग किया जाता है जो भाई आप क्यों नहीं कभी काम से पेरेंट्स नहीं पहुंच पाया तो आप एक्शन लो तो भाई आपका बच्चा नहीं रहा है। सही से बुक्स रिफीड नहीं कर रहा है कुछ भी कर नहीं रहा है आप पेरेंट्स के साथ में मीटिंग करो मीटिंग इधर कुछ नहीं होता है टाइम से पैसा भरो और बच्चा पढ़े लिखे नहीं लिखे उससे कोई लेना देना नहीं है और साल के जब एग्जाम के टाइम पे बच्चा ऑटोमेटिक पास हो जाता है